हेलो सिमी, प्लीज पिक अप द कॉल। सिमी जी, कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं जी। आपकी फ़ोन की रिंग बज रही है, कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। प्लीज पिक अप द कॉल सिमी जी। कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहते हैं जी। आप किस काम में व्यस्त हैं? कृपया फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। प्लीज पिक अप द कॉल सिमी जी।